वेलकम बैक टू आवर चैनल। फ्रेंड्स, आप देख रहे होंगे सुबह सुबह का टाइम है और बस सुबह जब मैं पानी देती हूँ तो मन खुश हो जाता है। प्लांट्स के बीच में जब मैं खड़ी रहती हूँ, पानी लगाती हूँ, बहुत ही अच्छी एक फीलिंग्स आती हैं, बहुत अच्छी खुशी मिलती है, एक अलग सी खुशी मिलती है, अनोखी सी। और आज एक बहुत ही प्यारे से और बहुत ही खूबसूरत से फूल खिले हैं जिनका इंतज़ार हम बारिशों में करते हैं। तो आइए मैं दिखाती हूँ आपको वो खूबसूरत से फूल। फ्रेंड्स, ये देखिए खूबसूरती भर भर के इसमें आ रही है, बहुत ही खूबसूरत फूल है। और ये है रेन लिली के फूल और बहुत ही खूबसूरत लग रहे हैं ना। और सुबह सुबह का टाइम है, मैं पानी लगा रही थी और सुबह सुबह आके मैंने जब इनको देखा तो बहुत ही एक सुंदर नज़ारा, खूबसूरत नज़ारा मुझे दिखाई दिया। जैसा कि नाम से ही है रेन लिली, तो देखिए जैसे अभी पीछे 2-3 दिन पहले बारिश आई थी, तो लगातार 2-3 दिन बारिश आई थी, तो इन्होंने ये कलियां जो हैं बन गई, बड बन गई और इनमें आज जो है फूल खिल गए हैं। और ये छोटे से पॉट में लगा हुआ है, कोई केयर नहीं है। बस मैं एक मैंने पहली वीडियो में भी बताई है आपको कि जो फ्री का फर्टिलाइज़र गोबर से जो हम बनाते हैं पानी में डालकर उपले, उससे मैंने बस वही खाद मैं इसको डाल रही हूँ, लिक्विड खाद डाल रही हूँ मैं अब गर्मियों में। तो उसी से ये देखिए कितने बड़े बड़े और कितने प्यारे फूल इसमें आए हैं। और रेन लिली जो है वो बहुत खूबसूरत फूल होते हैं इसके, और आप इनके जो फूल होते हैं वो क्वांटिटी भी बढ़ा सकते हैं, क्योंकि देखिए नीचे से एक प्लांट था और बहुत सारे प्लांट इसके बन गए हैं, लगभग 8-10 प्लांट इससे बन गए। एक छोटी सी एक घास जैसा इतना बड़ा एक पौधा था ये, और उससे ही अब ये गमला भर जाएगा। इन जो बारिशों में गमला भर जाएगा। ऐसे वो है उधर, वो छोटे पॉट में लगा हुआ है, ये भी रेन लिली है। इसमें क्या होता है, इसमें छोटे फूल आते हैं, ये छोटे फूल वाली वैरायटी है और ये बड़े फूल वाली वैरायटी है, लेकिन फूल दोनों के ही बहुत खूबसूरत होते हैं। और फॉर्चुनेटली मेरे जो फूल हैं वो दोनों ही पिंक कलर के आ गए हैं, क्योंकि जब मैंने लेकर आई थी तो मुझे पता नहीं था कि इसमें कौन से कलर का फूल आएगा, और ये दोनों ही पिंक कलर के फूल आ गए हैं मेरे पास। तो अब की बार कोशिश करूँगी कि मैं नर्सरी जाऊँगी तो इसमें से और भी कलर्स लेके आऊँगी। बहुत सारे कलर्स होते हैं इसमें, पिंक होता है, पर्पल होता है, वाइट होता है। वाइट फूल जो होता है वो बहुत ही प्यारा फूल होता है, बहुत ही एकदम एक रॉयल सी लुक उसमें आती है, बहुत ही खूबसूरत होता है। इसकी केयर कुछ नहीं है, बस इसको आप अब जो मौसम है वो आप ले आइए, क्योंकि अब इसका जो मौसम है वो आने वाला है। जैसे कि मानसून स्टार्ट हो जाएगा तो इसकी बहार आनी शुरू हो जाएगी, तो आप इसे लेकर ज़रूर आइए और थोड़ा सावधानी से जाइए और लेकर ज़रूर आइए इसको। तो बस एक बार आप गार्डन में लाएंगे तो आपके यहाँ दोबारा लाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बहुत ही हार्डी प्लांट है, ईज़ी टू केयर है, कुछ भी केयर करने की ज़रूरत नहीं है, इसमें बहुत ज़्यादा फर्टिलाइज़ करने की ज़रूरत नहीं है। बस नॉर्मली जो आप और पौधों को दे रहे हैं वही आप इसको दे दीजिए, और ये बस मस्ती से बढ़ता रहेगा और आपको ये बहुत ही खूबसूरत से सुंदर सुंदर से फूल प्रोवाइड कराता रहेगा। ये देखिए कितने सुंदर फूल हैं इसके, ये देखिए इसका जो बहुत ही प्यारी सी इसकी जो बड आती है तभी से ये बहुत खूबसूरत आनी शुरू हो जाती है, और आप वेट करना शुरू कर देते हैं और बहुत जल्दी से बढ़ता है। 2 या 3 दिन के अंदर तो कलियां बनती हैं और फूल खिल जाते हैं, और 1 से 2 दिन तक इसके फूल चल जाते हैं, 2 दिन चल जाते हैं इसके फूल। और जैसे कि फूल खिल जाए तो थोड़ा सा ये ध्यान रखिए कि जो पूरी जो फुल दोपहर वाली जो 3 बजे की धूप होती है वो इसके ऊपर ना पड़े। आप इसको ऐसी जगह पर रखिए। और जैसे कि मैंने ये देखिए बहुत सारे पौधों के बीच में रखा हुआ है, तो इसके ऊपर सन भी आता है, लेकिन इसके ऊपर बहुत ज़्यादा एकदम से तपिश वाली धूप कम आती है। और बस इसकी केयर कुछ भी नहीं है, बहुत इजी प्लांट है और बहुत खूबसूरत प्लांट है, फूलों से भर जाएगा अगर आप रेन लिली लेकर आएंगे। मैं तो ये कहूँगी कि आप अगर आपके पास नहीं है तो रेन लिली को आप ऐड कीजिए अपने प्लांट्स में, एक और क्वांटिटी बढ़ाइए प्लांट की। रेन लिली के साथ फूलों की बहार आ जाती है इस रेन लिली से। और इधर इसके साथ ही ये खिल रहे हैं मेरे मैक्सिकन पिटूनिया, और इधर ये देखिए बहुत ही खूबसूरत सी बड आई हुई है जेट्रूफा की, और बहुत ही प्यारे से दूसरे जो जेट्रूफा है उसमें दिखाती हूँ मैं आपको। ये देखिए बहुत ही सारे फूल खिले हुए हैं इनमें, तो बहुत ऊंचे जा रहे हैं, ये लगभग 7-8 फुट का मेरा प्लांट हो रहा है ये, और इसमें फूल रेगुलर आते रहते हैं। और ये देखिए आपको दिखाऊं तो बहुत ही प्यारे और खूबसूरती से बढ़ रहे हैं मेरे हिबिस्कस यानी कि गुड़हल का फूल। देखिए कितने प्यारे फूल लग रहे हैं ये। मैं अभी आगे नहीं जा पाऊँगी इसमें दिखाने के लिए, मैं आपको दूर से दिखा देती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही खूबसूरत फूल खिल रहे हैं, और मेरे जो प्लांट्स हैं वो एकदम ग्रीन आपको नज़र आएंगे। ये देखिए एकदम घमाघच ये रखे हुए हैं इधर, जो है बहुत अच्छे से चल रहे हैं। और ये देखिए
क्योंकि मैंने अभी जो गर्मी जो हो रही है ना उसमें क्या करा है, पौधों को एकदम इकट्ठा करके रख दिया है। और वीडियोस में मैंने आपको बहुत दिखाया है कि इकट्ठा करके रखा है। और सदाबहार की तो अब सदाबहार की जो है वो बाहर आई हुई है। और ये देखिए इधर है मेरे ये सदाबहार वाइट वाले हैं, बहुत अच्छे लगते हैं, चांदनी जैसे फूल लगते हैं, बहुत ही खूबसूरत चल रहे हैं। मेरी मालाबार स्पिनिच चल रही है, ये देखिए कितने अच्छे से। और देखिए नए जो पौधे हैं, क्योंकि मैं इसमें बीज डाल देती हूँ तो देखिए नए नए पौधे जो हैं वो खुद ही निकल कर आ रहे हैं, क्योंकि जो बारिश हुई थी उससे पौधे निकल कर आ रहे हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही खूबसूरत फूल मेरे हिबिस्कस के हैं और कितने खूबसूरत लग रहे हैं ना। और ये देखिए ये मैंने जो मालाबार स्पिनिच है यहाँ की इसकी कटिंग कर दी थी। तो कटिंग करने के बाद क्या होता है, हमें इसकी कटिंग करनी चाहिए इसको घना बनाने के लिए। तो देखिए हर पत्ते के नीचे जहाँ से भी मैंने जो पत्ता निकाला था उसकी जो है कटिंग से आपकी जो नई ग्रोथ शुरू हो जाती है। यहाँ से एक नई ब्रांच निकलेगी, यहाँ से एक नई ब्रांच निकलेगी, यहाँ से देखिए सब जगह से जहाँ से भी मैंने पत्ता तोड़ा हुआ है इसका, वहाँ से एक नई ब्रांच इसमें आनी शुरू हो गई हैं। तो आप ये काम कर सकते हैं कि इसके पत्ते तोड़ते रहिए और यूज़ कीजिए इसे अपने घर में। इसके पराठे बना सकते हैं, इसकी सब्ज़ी बना सकते हैं, इसके पकौड़े आप बना सकते हैं। ये ऊपर से गिर गया है, मैं इसको फिर से लगा दूँगी। और इसकी चटनी बना सकते हैं आप, कुछ भी डालिए इसमें और कुछ भी चीज़ आप बना दीजिए, जैसे नॉर्मल पालक से आप बनाते हैं वैसे ही इसकी चीज़ इससे भी बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स, मेरे ये फूल आपको कैसे लग रहे हैं, मेरा गार्डन कैसा लग रहा है, मेरा जो रेन लिली है वो कैसा लग रहा है, आप कमेंट करके मुझे बता सकते हैं। मेरा झूमता हुआ नीम। तो फ्रेंड्स, आपको मेरी ये वीडियो कैसी लगी? अगर अच्छी लगी तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि मैं जितनी भी वीडियोस डालूं सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचे। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं किसी नई वीडियो में। बाय बाय।